स्वागत है दोस्तों आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे यहाँ पर ये मोबाइल है। इसका इस बोर्ड में ये जो डिस्प्ले कनेक्टर है ये थोड़ा ब्रेक हो गया है, टूट गया है। तो हमें क्या है, दूसरा डैमेज बोर्ड से ये जो डिस्प्ले कनेक्टर है वो हमको यहाँ पे लगाना है। तो हम ये आपको इस वीडियो में दोस्तों बताएंगे कि किस तरीके से डिस्प्ले कनेक्टर हम इस बोर्ड से निकाल करके इसमें लगाएंगे। बने हमारे साथ इस वीडियो में, ठीक है दोस्तों। देखिए, तो सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें यहाँ पर पेस्ट लगा लेनी है, जो कि यहाँ पर जो जैक लगा हुआ है, जैक के इधर उधर में हमको पेस्ट लगा लेनी है। यहाँ पर ये सेम जैक, ये दो जैक हैं सेम, और यहाँ पर ये वाला जैक है, ये जो इसमें वर्क करेगा। हम यहाँ पर इसे इसमें से निकाल करके और इस बोर्ड में लगाएंगे, इस वाले में। ठीक है, देखते हैं और बताते हैं आपको कि किस तरीके से हमें एक काम करना है। ठीक है दोस्तों, देखिए असेंबली की मदद से हम इसे यहाँ पर इसको थोड़ा हीट कर देना इस तरीके से, देखिए, है ना। अब हमें करना क्या है दोस्तों, पहले हम इस बोर्ड से निकालेंगे, ये इस बोर्ड से निकालेंगे जैक को, है ना। इसके नीचे कुछ रखते हैं, पहले इसको यहाँ पर इसे रख देते हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं आपको, देखिए ये पहले इस कनेक्टर को हम निकालते हैं। देखिए हमने ये कनेक्टर हमने निकाल दिया दोस्तों, है ना। वो ये कनेक्टर निकाल लिया। अब हमें इसमें से ये कनेक्टर निकाल करके और ये वाला कनेक्टर इसमें फिट करेंगे, है ना। इसको थोड़ा रखते हैं साइड में, ये हमने इस साइड में रख दिया, है ना। इस बोर्ड को रखते हैं इधर, और यहाँ पर ये रहा ये बोर्ड। हमें ये वाला कनेक्टर निकालना है दोस्तों। देखिए हम यहाँ पर ऐसे निकालते हैं। ये हमने यहाँ से ये कनेक्टर को निकाल दिया दोस्तों, है ना। देखिए ये कनेक्टर हमने यहाँ से निकाल दिया, जो कि यहाँ पर ये डैमेज था। अब ये वाला कनेक्टर है, यहाँ पर हम इसे लगाएंगे। तो पहले हमको यहाँ पर इसे थोड़ा सा क्लीन कर लेना है दोस्तों। देखिए अभी ये बोर्ड गर्म है, हीट है, इसको थोड़ा यहाँ पर इसको ठंडा करते हैं दोस्तों। देखिए कितना गर्म है, काफी गर्म है ना। यहाँ पर इसे क्लीन करने के बाद ये केमिकल लगा के हम यहाँ पर इसे करते हैं क्लीन, देखिए ना। देखिए दोस्तों इस तरीके से आपको निकालना है। अब देखिए अभी हमने यहाँ पर इसे जैक को
निकाल के रख दिया है। और ये वाला जैक है, ये वाला ठीक जैक है, अच्छा है। तो हम इस जैक को यहाँ पर लगाएंगे। ये वाला यहाँ पे निकला था, ये डैमेज है, तो इसको रखते हैं साइड में। और ये जो ठीक वाला जैक है इसको हम यहाँ पर लगाएंगे, है ना। बनाए हमारे साथ। यहाँ पर हल्का सा पेस्ट लगा लेते हैं। यहाँ पर भी हल्का सा लगा लेते हैं, है ना। लगाने के बाद जैक यहाँ पर रखते हैं और फिर असेंबली में रखते हैं। इस जैक को हम जहाँ पर फिट करना है वहाँ पर हम इसे फिट करेंगे। देखिए यहाँ पर जैक लगा रहता है, वहां पर हम इसे सटीक बिठा देते हैं दोस्तों। बस जल्दबाजी आपको नहीं करनी है। देखिए हमने यहाँ पर इस जैक को सेट किया है। अभी हम इसे टेस्ट भी करेंगे दोस्तों, क्या ये वर्क करेगा या नहीं करेगा, है ना। जैक को हमने अच्छी तरीके से सेट कर दिया है। अब इसे हम थोड़ा सा करते हैं क्लीन दोस्तों। ये हीट कितना है, बहुत हीट है ना। दोस्तों हमने इस जैक को अच्छी तरीके से यहाँ पे सेट कर दिया है ना। अब हम इसे टेस्ट भी करेंगे, क्या ये काम करेगा या नहीं करेगा, ये भी बताते हैं हम आपको। बने रहें बस हमारे साथ। जो मोबाइल टेक्नीशियन भाई हैं वो अच्छी तरीके से ये काम कर पाएंगे। देखिए हमने इस बोर्ड से, इस वाले बोर्ड से जैक को निकाल करके इस बोर्ड में हमने लगा दिया, है ना। देख रहे हैं। तो इस तरीके से डैमेज बोर्ड से जो चालू बोर्ड है मोबाइल, उसका जैक टूटा हुआ है, तो इस तरीके से निकाल करके आप लगाएं। अब दोस्तों हम इसे मोबाइल को ऑन करके देखते हैं, क्या ये मोबाइल ऑन होगा या नहीं। वर्क जैसे हमने यहाँ पर ये काम किया, क्या ये काम करेगा या नहीं, तो हम यहाँ पर इसे टेस्ट करते हैं। जैसे हमने ये जैक यहाँ पर लगाया, ये कनेक्टर ये भी हमने जहाँ पर लगना है वहाँ पर लगा देते हैं। देखिए लगा दिए, ये भी लगाते हैं। और ये बैटरी है, बैटरी को भी लगाते हैं दोस्तों। देखिए ये हमने बैटरी को भी लगा दिया, है ना। अब हम इसे ऑन करते हैं, क्या ये ऑन होगा या नहीं। देखिए ये नहीं ऑन हो रहा है, तो कोई बात नहीं है। चले से सही से हम फिट करके ऑन करते हैं दोस्तों। इस तरह से यहाँ लगाया, आप देखते हैं
देखिए हमने पावर बटन प्रेस की, मोबाइल वाइब्रेट किया, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले में कुछ शो नहीं कर रहा है ना। वैसे थोड़ा सा इसको जैक को यहाँ पर दबाते हैं, दबाते हुए देखते हैं भी यहाँ पर कुछ भी शो नहीं कर रहा है ना। हो सकता है जैक लूज हो, सही से नहीं कट हुआ हो, तो हम इस जैक को फिर से डिसोल्व करेंगे। देखिए फिर से सोल्व करने के बाद चेक करेंगे।